हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल मदर्स एंजल एजुकेशन। आज हम जीके का 10 चैप्टर करेंगे एंड द चैप्टर नेम इज़ एनिमल क्राई। एनिमल्स मेक डिफरेंट साउंड। एनिमल्स डिफरेंट साउंड्स करते हैं। देयर आर डिफरेंट वर्ड्स टू एक्सप्रेस दीज साउंड्स। और इन वर्ड्स को एक्सप्रेस करने के भी इन साउंड्स को एक्सप्रेस करने के भी डिफरेंट वर्ड्स होते हैं। राइट द करेक्ट एनिमल क्राई फॉर द एनिमल्स। करेक्ट एनिमल्स क्राई लिखनी है हमने। चूज़ वर्ड्स फ्रॉम द हेल्प बॉक्स। जो ये हेल्प बॉक्स दे रखा है इसमें से चूज़ करके। फर्स्ट किसकी पिक्चर है? हॉर्स की पिक्चर। हॉर्स क्या करता है? हॉर्स क्राई क्या है? नी। क्या है? नी। तो इधर हम क्या लिखेंगे? नी। सेकंड किसकी पिक्चर है? डक की पिक्चर। डक का साउंड कैसा होता है? कैसा होता है डक का साउंड? क्वैक। क्या होता है? क्वैक। यहाँ क्या लिखेंगे? क्वैक। थर्ड किसकी पिक्चर है? लायन की पिक्चर। लायन कैसा साउंड करता है? रॉयर। कैसे करता है? रॉयर्स। फोर्थ किसकी पिक्चर है? एलिफेंट की पिक्चर। एलिफेंट कैसे साउंड करता है? ट्रम्पेट्स। यहाँ क्या लिखेंगे हम? ट्रम्पेट्स। फिफ्थ किसकी पिक्चर है? क्रो की पिक्चर। क्रो कैसे साउंड करता है? कॉल्स। कैसे साउंड करता है? कॉल्स। सिक्स्थ किसकी पिक्चर है? काऊ की पिक्चर। काऊ का साउंड कैसा होता है? मूज। कैसा होता है? मूज। क्या लिखेंगे? मूज। सेवन किसकी पिक्चर है? एस की पिक्चर। एस कैसे साउंड करता है? ब्रेज। कैसे करता है? ब्रेज। क्या लिखेंगे? ब्रेज। एट किसकी पिक्चर है? फ्रॉक की पिक्चर। फ्रॉक कैसे साउंड करता है? क्रॉक्स। कैसे करता है? क्रॉक्स। क्या लिखेंगे? क्रॉक्स। नाइन्थ किसकी पिक्चर है? स्नेक की पिक्चर। स्नेक साउंड कैसे करता है? हिसिस। क्या कैसे करता है? हिसिस। टेंथ किसकी पिक्चर है? डॉग की पिक्चर। डॉग कैसे साउंड करता है? साउंड नेम क्या है? बाक्स। क्या है? बाक्स। 11 किसकी पिक्चर है? कैट की पिक्चर। कैट कैसे साउंड करती है? म्यूज। क्या करती है? म्यूज। 12 किसकी पिक्चर है? स्पैरो की पिक्चर। स्पैरो का साउंड कैसा होता है? चर्प। स्पैरो कैसे साउंड करती है? चर्प। तो ये आपको अपनी बुक में भी बर्ड्स के जो डिफरेंट साउंड्स नेम है वो फिल करने हैं और इसको प्रोनाउंस करके आपको पढ़ना है। ओके, थैंक यू।